आपकी गाड़ी के इंजन के अंदर से रगड़ आ रही है, आपको महसूस हो रहा है कि रगड़ आ रही है या चिड़ किड़किड़ की आवाजें आ रही हैं, तो इंजन खुलवाने से पहले लिक्विमूली का या तो ये 10W40 ऑयल MOS2 यूज कर लें, या MOS2 की एक जो बोतल मिलेगी 300 ml की, वो आप गाड़ी के इंजन के ऑयल के साथ मिक्स करके डाल सकते हैं। कलर आपको इसका नजर आ रहा होगा, ये ब्लैक कलर में है, लेकिन इसका जो फार्मूला है, ये एक ऐसा फार्मूला है कि इस फार्मूले को यूज करने के साथ आप चेक करेंगे कि आपकी गाड़ी के इंजन के अंदर जो रगड़ आ रही है, जो फ्रिक्शन आ रही है, वो आहिस्ता आहिस्ता इसको यूज करने के साथ खत्म होती रहेगी। इससे पहले कि आप गाड़ी का इंजन खुलवाएं, उससे पहले आप गाड़ी के अंदर लिक्विमूली का MOS2 फार्मूला, जो कि सिर्फ इसीलिए बनाया गया है कि आपकी गाड़ी के इंजन के अंदर जो फ्रिक्शन है उसको खत्म करें, तो लिहाजा ये यूज करें। इंशाल्लाह आपकी गाड़ी की इंजन के अंदर जो फ्रिक्शन है वो खत्म हो जाएगी। अल शरीफ ऑटो केयर। अल्लाह हाफिज़।